नाम संतोष, गुण। गुण। नाम संतोष कुमार मेरा नाम संतोष कुमार अग्रवाल है और मैं वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ और आपके पुणे शहर में दिनांक 22 से 26 तक नेशनल कैडेट चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है और इस पूरे प्रतियोगिता में हिंदुस्तान के अलग अलग राज्यों के लगभग 2000 खिलाड़ी अधिकारी कोचेस रेफरीज में भाग ले रहे हैं और इस प्रतियोगिता के बाद जो खिलाड़ी सफल होंगे जो खिलाड़ी प्रथम स्थान पे आएंगे उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस के द्वारा उनको जो नेक्स्ट वर्ल्ड की बॉक्सिंग चैंपियनशिप हमारी पेस्ट, हंगरी में होने वाली है वहाँ पर वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे इस पूरी प्रतियोगिता को संचालन करने के लिए हमने छः ऋणा बनाए हैं बॉक्सिंग हॉल बालेवाड़ी में छः ऋणा के अंदर कंटिन्यूस मैचेस चलेंगे हंड्रेड रेफरीज़ हैं जो इसकी देख रेख करेंगे जो टेक्निकल पैनल के तौर पर वहाँ पर काम करेंगे और इसी के साथ ये पूरा लाइव स्ट्रीमिंग होगा छः के छः दिन पर लाइव स्ट्रीमिंग होगा आप हमारे यूट्यूब चैनल पे जाके कहीं पर भी बैठे हों विदेश में हों चाहे हिंदुस्तान के किसी भी कोने में हों आप एक एक फ़ाइटर्स की फ़ाइट को देख सकते हैं किस तरह से फ़ाइटर अपने स्किल के हिसाब से खेल रहे हैं सात साल से लेकर पंद्रह साल तक के बच्चे बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों इस प्रतियोगिता में हिस्सा ले रहे हैं और जो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर उनके लोग यहाँ पर हमें सेमिनार देने के लिए एजुकेशन और अवेयरनेस सेशन लेने के लिए 25 तारीख को यहाँ पर पहुँच रहे हैं और इसी के साथ खिलाड़ियों के स्वास्थ्य को लेकर हम लोग हमेशा आगे रहते हैं हेल्थ डोपिंग मेडिकल एजुकेशन उसी कड़ी में इस बार हमने आ, एक एम साइन किया है इंडियन स्पोर्ट्स डेंटल एसोसिएशन के साथ और उनके साथ मिलकर उनके पंद्रह डॉक्टर्स की टीम भी यहाँ आ चुकी हैं जो हमारे खिलाड़ियों को औरल हेल्थ पे काम करेंगी किस तरह से खिलाड़ियों का हेल्थ ठीक हो और खास तौर पर औरल हेल्थ के बारे में डेंटिस्ट देंट, के बारे में दांतों के बारे में उनको जागरूक किया जाएगा उनको अवेयरनेस किया जाएगा और मुझे पूरी उम्मीद है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का पूरा सपोर्ट हमें इसको ऑर्गेनाइज करने के लिए मिल रहा है और हम लोग इसको पुणे में सफलतापूर्वक आयोजित करेंगे और आप लोगों का पूरा सहयोग और समर्थन इसको सक्सेसफुल कराने में हमें चाहिए आ, मी नीलेष्वशला अध्यक्ष किकबॉक्सिंग स्पोर्ट्स एसोसिएशन महाराष्ट्र राज्य अपना सर्वना सामने से आनंद होता है अपन आज राष्ट्रीय किकबॉक्सिंग चैंपियनशिप चिल्ड्रन एंड कैडेट ही बालेवाडी स्टेडियम शिवछत्रपती स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्समध्ये आयोजित केलेली आहे आणि वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन आणि किक बॉक्सिंग स्पोर्ट्स असोसिएशन महाराष्ट्र राज्य यांच्या संयुक्त विद्यमानाने या स्पर्धा आयोजित केलेल्या आहेत आणि या स्पर्धेसाठी आमचे मार्गदर्शक वाको इंडिया किकबॉक्सिंग फेडरेशनचे अध्यक्ष श्री संतोष कुमार अगरवाल सर तसेच वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशनचे उपाध्यक्ष श्री कार्तिक डाप सर त्यांच्या मार्गदर्शनाखाली या राष्ट्रीय स्पर्धा पार पडणार आहेत आणि या आपल्या भारत देशामधून अठ्ठावीस राज्य या स्पर्धेमध्ये येणार आहे आणि कमीत कमी पंधराशे ते खेळाडू आणि पंधराशे प्लस खेळाडू या आपल्या स्पर्धेमध्ये येणार आहेत आणि या स्पर्धेमध्ये महाराष्ट्राच्या खेळाडूंचा सर्वात जास्त मोठा सहभाग आहे आणि महाराष्ट्राच्या खेळाडूंनी म्हणजे कमीत कमी दोनशे खेळाडू या स्पर्धेमध्ये त्यांनी सहभाग घेतलेला आहे आणि सरांनी सांगितलं आहे की महाराष्ट्राचा आत्तापर्यंतचा चांगला रेकॉर्ड राहिलेला आहे दोन हजार एकवीसमध्ये पण आपण राष्ट्रीय किकबॉक्सिंग स्पर्धे स्पर्धा आयोजित केली होती तसेच आत्ताही दोन हजार तेवीसमध्ये संतोष सरांच्या मार्गदर्शनाखाली या स्पर्धा पुन्हा आम्हाला या घेण्यास संधी मिळालेली आहे तर मी आपल्या महाराष्ट्राच्या वतीने आणि पुणे जिल्ह्याच्या वतीने आपल्या सर्व पत्रकार बंधूंना मी विनंती करतो की या स्पर्धेला तुम्ही सर्वांनी आम्हाला सहकार्य करा आणि आपापल्या जे आपले जे खेळाडू आहेत त्यांना एक चांगला प्लॅटफॉर्म मिळेल आणि तुमच्या माध्यमातून ते प्रसिद्ध होतील आणि किकबॉक्सिंग हा खेळसुद्धा प्रसिद्ध होईल आणि त्यांना एक चांगला चांगली संधी उपलब्ध होईल अशी मी इच्छा व्यक्त करतो धन्यवाद